हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ क्रिस्पी ब्रेड पॉकेट्स बनाने की रेसिपी। और ये कितनी क्रिस्पी होते हैं ये आप खुद ही देख लीजिएगा अभी। तो ये जो ब्रेड पॉकेट्स होते हैं ये बहुत ही क्रिस्पी होते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो चलिए मैं आपको सुना देती हूँ कि कितनी क्रिस्पी हैं। तो देखा आपने कितनी क्रिस्पी बने हैं ब्रेड पॉकेट्स। तो इन ब्रेड पॉकेट्स को मैंने कैसे बनाया है चलिए देख लेते हैं। तो ब्रेड पॉकेट्स को बनाने के लिए हम सबसे पहले फिलिंग तैयार करेंगे। फिलिंग के लिए मैंने यहाँ पर लिए एक यहाँ पर हमने सबसे पहले ली है 2 हरी मिर्च जिनको कट कर लिया है हमने। उसके बाद एक बड़ा प्याज लिया है, इसको भी कट कर लिया है। ये कद्दूकस की हुई गाजर है, आप इसकी जगह पे कैप्सिकम ले सकते हैं। हरा धनिया है और ये उबली हुई मटर है। उसके बाद यहाँ पर टमाटर है, इनको भी कट कर लिया है। उसके बाद हमने यहाँ पर उबले हुए आलू लिए हैं और इस सब से हम अपनी फिलिंग्स तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कढ़ाई ले लेते हैं और कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पर रख देते हैं। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा। आप जीरे की जगह पर राई भी ले सकते हैं, जो सरसों के दाने होते हैं ना, वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर जीरा डाल रही हूँ। उसके बाद जीरा देखिए चटक गया है, तो अब हम इसमें डाल देते हैं हरी मिर्च और कटा हुआ प्याज और इनको अच्छे से भून लेते हैं। तो यहाँ पर हम जब तक भूनेंगे जब तक थोड़ा लाइट ब्राउन नहीं हो जाता ये। तो अभी आप देख रहे हैं कि जो हरी मिर्च है और प्याज है वो हल्की हल्की लाइट ब्राउन हो गई है, हल्की हल्की भुन गई है। अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस की हुई गाजर। आप गाजर की जगह पे कैप्सिकम ले सकते हैं, नहीं तो कोई और भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम गाजर को थोड़ा सा भून लेंगे और हल्का हल्का इसको भून लेने के बाद अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पर हम टमाटर डाल देते हैं। टमाटरों को भी थोड़ा सा भून लेते हैं और इनको थोड़ा हल्का हल्का फोड़ देंगे हम यहाँ पर, ताकि ये मोटे मोटे ना रहें। तो यहाँ पर देखिए इसको भी अच्छा से भून लेते हैं। अभी देखिए ये सभी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक डालूँगी। उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला। उसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे, थोड़ी सी हम यहाँ पर हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक भी मैं यहाँ पर डालूँगी। और आप चाहें तो इन सभी मसालों की जगह पर अपने अकॉर्डिंग मसाले डाल सकते हैं, जैसे भुना हुआ जीरा, या आप यहाँ पर गरम मसाला भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा मिक्स कर देती हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर उबली हुई मटर डालेंगे। आप मटर को उबाल कर ही लीजिएगा, नहीं कच्ची मटर आप बिल्कुल भी मत लीजिएगा, नहीं तो ये अंदर से कच्ची रह जाती हैं। यहाँ पर उबले हुए आलू डाल देंगे और आलू को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी आलू थोड़े मोटे मोटे हैं, तो हम यहाँ पर आलू को थोड़ा सा फोड़ देंगे ताकि ये ज़्यादा मोटे मोटे ना रहें और अच्छे से मसालों में मिक्स हो जाएं। अब हम यहाँ पर हरा धनिया डाल देंगे। तो ये देखिए हमारी फिलिंग जो है वो बिल्कुल तैयार हो गई है। और बस अब हम इसको थोड़ा सा मिक्स और करेंगे और गैस को ऑफ़ कर देंगे और फिलिंग हमारी बिल्कुल तैयार है। तो ये लीजिए हमने फिलिंग्स निकाल ली है। और अब हमने यहाँ पर 6 ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। इनके जो किनारे के पार्ट्स हैं ना, इनको हम कट कर लेंगे। तो इस तरीके से आप चाकू से इनको अलग कर लीजिए। और ये जो आपने किनारे निकाले हैं ना, इनको फेंकना नहीं है, इनका हम बनाएंगे ब्रेड क्रम्स। तो चलिए यहाँ पर हमने ब्रेड तैयार कर लिए हैं। अब ये जो किनारे हैं इनका हम ब्रेड क्रम्स बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा मोटा ब्रेड क्रम्स बनाकर तैयार किया है। यहाँ पर आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब भी आप ब्रेड लेने जाएं तो आप मेक श्योर कीजिएगा कि ब्रेड जो है ना बिल्कुल ताज़ी होनी चाहिए। मैं जब इस ब्रेड को लेकर आई थी तो ये देखने में बिल्कुल ताज़ी थी, लेकिन देखिए अभी ये ब्रेड मुझे थोड़ी सी 1-2 दिन रखी हुई लग रही है। तो इसे बेलने में ना ये हल्का हल्का सा टूट रही है ब्रेड। तो आप ध्यान दीजिएगा कि ब्रेड जब भी आप लेकर आएँ तो बिल्कुल ताज़ी ब्रेड लीजिएगा, ताकि बेलते वक्त ये टूटे नहीं। तो देखिए मैंने यहाँ पर ब्रेड के सभी स्लाइसेस को अच्छे से बेल लिया है। और अब हम यहाँ पर मैदे का घोल बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं मैदे में हल्का हल्का पानी डालकर इसका एक घोल तैयार, देखें ना इतना हमें घोल को बनाकर तैयार करना है। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाल दिया है, इतना लिक्विड होना चाहिए ये। अब हम यहाँ पर एक ब्रेड लेंगे जिसको हमने बेला था। यहाँ पर हम 1 चम्मच फिलिंग्स रखेंगे और
ये देखिए थोड़ा सा रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, बीचों बीच रखना है। उसके बाद किनारे पर हम यहाँ पर जो हमने मैदे का घोल बनाया ना, उसे हम यहाँ पर लगाएंगे उंगलियों से। और ये देखिए हमने यहाँ पर उंगलियों से इस तरीके से मैदे का घोल लगा दिया है। अब हम यहाँ पर ब्रेड को अच्छे से इससे इस पर चिपका देंगे। आप चाहें तो पानी से भी चिपका सकते हैं, लेकिन जो मैदे का घोल होता है ना, उससे जो ब्रेड है वो अच्छे से चिपक जाती है, खुलती नहीं है। तो ये देखिए मैंने इसको बहुत ही आराम से चिपका दिया है। और अभी आप देख रहे हैं ना, ब्रेड थोड़ी थोड़ी फट रही है। तो आप बिल्कुल ताज़ी ब्रेड लीजिएगा, तो बिना पानी लगाए ही ब्रेड को बेलिएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर घोल में ब्रेड को लगा कर उसके बाद ब्रेड क्रम्स इस पर लगा दिए हैं, और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो चलिए अब दूसरी ब्रेड भी यहाँ पर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम अपना दूसरा पॉकेट्स भी बना लेते हैं। मैं एक बार आपको और दिखा देती हूँ। ब्रेड को लेना है, ब्रेड के साइड में हमें बीचों बीच फिलिंग रखनी है। ज़्यादा फिलिंग आप मत भरिएगा, साइडों में हम मैदे का जो घोल बनाया था उसे लगा देंगे, और उसके बाद इसको बंद कर देंगे, और चारों तरफ से इसको इस तरीके से उंगलियों से प्रेस करते हुए इसको एकदम चिपका देंगे। घोल में इसको डिप करेंगे। उसके बाद हम इस पर लगाएंगे ब्रेड क्रम्स, और ब्रेड क्रम्स लगाने के बाद ये देखिए हमारा ब्रेड पॉकेट्स बनकर बिल्कुल तैयार है। तो जब हमारी ब्रेड थोड़ी सी फट रही थी ना, तो उस पर हमने मैदे का घोल लगाया ना, उससे ये बिल्कुल भी नहीं फटेंगी। तो चलिए अब जल्दी से मैं अपने सारे ब्रेड पॉकेट्स बनाकर तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए हमारे सारे ब्रेड पॉकेट्स बनकर बिल्कुल तैयार हैं। अब हम इनको डीप फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है, और ये देखिए हमारा जो ऑयल है वो बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें सारे ब्रेड पॉकेट्स को डालूँगी। तो सबसे पहले हम जितने इसमें ब्रेड पॉकेट्स आएंगे उतने डाल देते हैं। तो 2 से 3 ब्रेड पॉकेट्स मैं यहाँ पर डाल देती हूँ, और ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं, इनको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है हो जाते हैं। मैं ऑयल को थोड़ा सा इनके ऊपर भी डाल देती हूँ, ताकि ऊपर से भी अच्छे से फ्राई हो जाएं। चलिए इनको पलट देते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, और कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं ये, और फटे भी नहीं है। एक भी पॉकेट्स हमारा ऑयल में फटा नहीं है। जबकि आप देख रहे थे कि ब्रेड कितनी टूट रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे ब्रेड पॉकेट्स बिल्कुल भी नहीं फटे हैं। और ये देखिए कितने टेस्टी से लग रहे हैं ना हमारे ब्रेड पॉकेट्स। तो इससे अच्छा नाश्ता क्या हो सकता है गाइस। आप इन ब्रेड पॉकेट्स को ज़रूर बनाकर खाइएगा, अपनी शाम की चाय के साथ, या आप सुबह भी बना सकते हैं इसको। तो यहाँ पर मैं दूसरे बैच के जो पॉकेट्स हैं ना, उन्हें भी फ्राई कर लेती हूँ जल्दी जल्दी, और इनको निकाल कर फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि कितने टेस्टी, क्रिस्पी और यम्मी से बने हैं हमारे ये ब्रेड पॉकेट्स। तो चलिए इनको भी निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, कितने टेस्टी लग रहे हैं ना। तो ये देखिए गाइस हमारे ब्रेड पॉकेट्स बनकर बिल्कुल तैयार हैं। बहुत ही टेस्टी हैं, बहुत ही क्रिस्पी हैं, और देखने में भी बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो गाइस एक लाइक तो बनता है, तो चलिए जल्दी से लाइक कर दीजिए, और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन